एक बार की बात है कि एक हरे भरे जंगल में एक पीलू नाम की चिड़िया अपने छोटे से बच्चे के साथ घोंसला बनाकर रहा करती थी। चिड़िया के पति का पहले ही देहांत हो चुका था, इसलिए वो और उसके बच्चे अकेले ही रहते थे। चिड़िया बहुत ही मेहनती और लगनशील थी। वह अपने और अपने बच्चे के लिए दाना स्वयं ही एकत्रित कर लेती थी और सुखी से अपना जीवन आराम से व्यतीत कर रही थी। उसी पेड़ के पास वाले पेड़ पर पीलू चिड़िया के जेठ और जेठानी और उनका एक छोटा सा बच्चा रहा करता था। वे दोनों बहुत ही दुष्ट थे। वे दोनों चिड़िया का साथ नहीं देते थे। एक दिन तोती ने कहा, जरा पीलू चिड़िया को तो देखो, सारा दाना इकट्ठा अकेले ही कर लेती है और किसी से मदद भी नहीं मांगती। हमें इसका फायदा उठाना चाहिए। तोता बोला, क्या फायदा उठा सकते हैं? उसके पास है ही क्या? और तुम किस फायदे के बारे में बात कर रही हो? तोती बोली, भोले मत बनो, उसके घोंसले में काफी सारा अनाज है और उसका घोंसला भी अच्छा है। हमें उसके घोंसले को हथिया लेना चाहिए। हाँ, तुम ठीक कह रही हो। तो तुम अभी से काम पे लग जाओ और हमें ये काम जल्दी से जल्दी करना होगा और हम छोटे चिड़े को से भी अपना काम करवाएंगे। तुम्हें पीलू चिड़िया को मार देना चाहिए। क्या ऐसा करना ठीक रहेगा? कहीं हम कोई गलत काम तो नहीं कर रहे? मुझे तो डर लग रहा है और वो मेरे भाई की बीवी है। ती ने उसे समझाया, अरे आप डर क्यों रहे हैं? हम सब कुछ ठीक कर रहे हैं। आप चाहिए और आप ऐसा ही की। अरे एक बार और सोच लो, कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए। मुझे तो डर लग रहा। आप तो किसी काम के नहीं हैं, एक नंबर के डरपोक हैं। आपसे तो कोई ढंग का काम होता ही नहीं है। अरे तुम गुस्सा मत हो, मैं देखता हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ। मैं एक योजना बना लेता हूँ, नहीं तो बाद में हमें कोई खतरा ना हो। तोती ने उसे योजना कह सुनाई। उन दोनों ने मिलकर एक खतरनाक योजना बनाई और दोनों ने तय किया कि पीलू चिड़िया को मार देना चाहिए। और तोता पीलू चिड़िया के पास पहुंचा और कहा, अपने जेठ को अचानक यहाँ देखकर पीलू चिड़िया सोच में पड़ गई। वह जानती थी कि ये अच्छे लोग नहीं हैं। पीलू चिड़िया बोली, आज कैसे आना हुआ? तोता बोला, अरे पीलू चिड़िया, तुम मेरे साथ एक जगह चलो, वहाँ बहुत सारा अनाज है। तुम अपने चिड़े के लिए बहुत सारा अनाज इकट्ठा कर। नहीं, मेरे लिए तो यहाँ ही काफी अनाज है और मैंने अपने चिड़े के लिए इकट्ठा भी कर लिया। अरे पीलू चिड़िया, मेरा विश्वास करो, मैं तुमसे झूठ नहीं बोल रहा हूँ। तुम मेरे साथ उड़ चलो। ठीक है, अगर आप कहते हैं तो मैं ऐसा ही करूँगी। मैं तुम्हारे और चिड़े के भलाई के लिए कह रहा हूँ। मुझे तुम्हारी चिंता है, तो बताओ तुम चलोगी मेरे साथ? बेचारी पीलू चिड़िया को अंदाजा नहीं था कि ये किस खतरनाक इरादे से आया है और वह अपनी जेठ के साथ जाने के लिए तैयार हो जाती है और अपने चिड़े को समझा कर जाती है कि जब वो यहाँ ना हो तो वह कहीं दूर ना जाए। और पीलू चिड़िया अपने चिड़े को तोते और उसके बच्चे के साथ छोड़कर तोते के साथ उड़कर उसके कहने पर चली जाती है। वे दोनों उड़कर एक जंगल में पहुंच जाते हैं। वह समझती है कि यहाँ दाना होगा। जेठ जी, यहाँ तो कोई अनाज नहीं है। आप तो कह रहे थे कि यहाँ बहुत सारा अनाज है। अरे रुको, मैं बताता हूँ अभी तुम्हें कि कहाँ अनाज है। तुम अनाज के लालच में यहाँ तक आ गई। कितनी लालचिन हो तुम। मैं तुम्हें तुम्हारे पति के पास लेने आया हूँ। सुनो, अब तुम मरने वाली हो। चिड़िया ने कहा, ये आप क्या कह रहे हैं? मुझे तो कुछ समझ नहीं। रुको जरा, अभी सब समझ आ जाएगा। और तुम मेरे भाई से ज्यादा प्यार करती थी ना, तो इसीलिए मैं तुम्हारी जिंदगी आसान कर रहा हूँ। और तोते ने पीलू चिड़िया का कत्ल कर दिया और पीलू चिड़िया को जान से मार दिया। और तोते ने तोते के पास आकर उससे कहा, मैंने पीलू चिड़िया को मार दिया है। अब तुम जो चाहो वो कर सकती हो। मैंने तुम्हारी बात मान ली। शाबाश, आपने तो बहुत ही अच्छा काम किया। अब हमारी जिंदगी आराम से गुजरेगी। हम उसका घोंसला भी लेंगे और
उसके चिड़े से काम भी करवाएंगे। वे दोनों आपस में बातें कर रहे थे और उनका हंसी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था, क्योंकि वो अपने इरादे में कामयाब हो चुके थे। और चिड़िया ने जहाँ दाना एकत्रित किया था, वहीं से तोता आकर उसका सारा दाना और अनाज ले जाते थे और अपने बच्चे और तोती को खिलाते थे। और छोटू चिड़े से अनाज एकत्रित करवाया करते थे और तोती तो उसे बहुत ही ज्यादा डांट टपट भी लगाती थी। वह उससे हमेशा बुरी तरह से बात करती थी। चिड़ा अपनी सफाई में अगर कुछ कहता तो तोती और गुस्सा करती थी। एक दिन चिड़ा आसमान में उड़ रहा था और वह मन ही मन दुखी हो रहा था। तभी उसे एक शीशा पड़ा हुआ दिखाई दिया। उसने अनाज को उठाने के साथ साथ इसी शीशे को भी उठा लिया। क्योंकि वह बहुत दुखी था तो वह शीशे से ही बातें करने लगा और वह इतना परेशान था कि उसका रोने को मन कर रहा था। उसने सोचा कि मैं अनाज के साथ साथ इस शीशे को भी वहां ले जाऊंगा तो तोती उसे नहीं मारेगी, वह यह देखकर खुश हो जाएगी। यह सोचते हुए वह उड़ चला। जब छोटू चिड़ा वहां शीशा लेकर पहुंचा तो उसने देखा वे सब सो चुके थे। उनका पूरा परिवार सो चुका था। चिड़ा शीशा लिए बैठे आराम से शीशे को देख रहा था और बहुत ही ज्यादा वह शीशे में अपनी माँ से बातें करने लगा। काश माँ कि तुम मुझे फिर से मिल सकती, तुम्हें पता है मैं कितना दुखी हूँ। तभी उसे शीशे में पीलू चिड़िया दिखाई दी। वह यह देखकर एकदम भौचक्का रह गया। पीलू चिड़िया बोली, बेटा तुम परेशान मत हो, मैं सब जानती हूँ। ये दोनों बहुत दुष्ट हैं, इन्होंने मुझे धोखा। क्या माँ, इन दोनों ने ही तुम्हें मारा है? हम दोनों को के साथ बहुत बुरा हुआ। आपको पता है ये मुझसे इतना सारा काम करवाते हैं। छोटू मैं सब जानती हूँ, ये दोनों बहुत दुष्ट हैं। इस हिसाब से तो इन्होंने अपने पापा को भी मारा होगा और मुझे भी मार दिया। अब ये तुम्हें भी मार देंगे। तभी इन दोनों की आवाज सुनकर तोते की आँख खुल गई और वह इधर उधर देखने लगा। उसने कहा, ए पागल छोटू के चिड़े, तू इतनी रात में किससे बातें कर रहा है? पीलू चिड़िया उस जादुई शीशे से बाहर निकल आई और उन दोनों की तरफ गुस्से से घूरने लगी। यह देखकर तोता घबरा गया और बोला, अरे पीलू चिड़िया, तुम कहाँ चली गई थी? अपने चिड़े को अकेला छोड़कर तुम कहाँ चली गई थी? हाँ पीलू, हम सब तुम्हारी बहुत याद कर रहे थे। इतने दिन हो गए तुम्हारी कोई खबर भी नहीं मिली। चिड़ा तुम्हारी बहुत याद कर। चिड़िया ने कहा, तुम दोनों कितने दुष्ट हो। मैंने तुम पर भरोसा किया और तुमने मुझे और मेरे चिड़े को धोखा दिया। अब तुम्हें भी मरना होगा। मरने के लिए तैयार हो जाओ। तुम मुझे अभी भी बेवकूफ समझते हो। अब तुम दोनों को मैं। पीलू चिड़िया ने तोते को तोती के सामने ही मार डाला और यह देखकर तोती घबरा गई। वह डरने लगी कि अब ये मुझे भी न मार दे। वह बहुत ज्यादा डर रही थी कि मैं और मेरे बच्चे भी न मर जाएं। चिड़िया को बहुत गुस्सा आ रहा था। वह सोच रही थी कि तोती को भी मार देना चाहिए, मगर चिड़े और तोते के छोटे तोते की दोस्ती देखकर उसने तोते को छोड़ दिया। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें, लाइक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।